आज की इस वीडियो में बहुत ही सरल कम चीज़ों से बनकर तैयार खुद पर बहुत बार आजमाया हुआ 100% असरदार गले छाती फेफड़े से जमा हुआ कफ निकालने का उपाय आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आप दिन में 3 बार इस उपाय को कर लेते हैं तो आपके जो भी इन्फेक्शन है वो सब दूर हो जाएगा। खांसी और कफ से आपको छुटकारा मिलेगा। इस असरदार होम रेमेडी को बनाने के लिए हमने लिया है यहाँ पर तेज पत्ता। तेज पत्ता फ्रेंड्स हम सबके रसोई घर में बहुत ही जल्दी आसानी से उपलब्ध हो जाता है। हमें यहाँ पर इतने सारे तेज पत्ते नहीं लेने, हमें सिर्फ 5-6 इसके पत्ते लेने हैं। सबसे पहले हम इन पत्तों को अच्छी तरीके से धो लेंगे। आपको फ्रेंड्स इस बात का ध्यान रखना है कि इसमें किसी भी तरीके के कोई जाले लगे हुए ना हो या कोई भी इसमें धूल मट्टी ना हो। फिर भी हम इसे एक बार अच्छी तरीके से पानी से धो लेते हैं। इन्हें फ्रेंड्स पानी में बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, इन्हें धोना है और अच्छी तरीके से पानी को हटाकर रख लेना है। अब हम इसी तरीके से अदरक को भी वॉश कर लेंगे। यहाँ पर मैंने अदरक का 3 इंच का टुकड़ा लिया है। अदरक को हमने अच्छी तरीके से धो लिया है। अब हम इसे छील लेंगे और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। मैंने फ्रेंड्स अदरक को अच्छी तरीके से छील लिया है और छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। आप चाहें तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स कभी कभी हम जब अदरक को कद्दूकस करते हैं तो वो पीने में हमें थोड़ा सा कड़वा लगता है, इसलिए हम इसके छोटे छोटे से टुकड़े करेंगे। और तेजपात के पत्ते के भी हम छोटे छोटे से टुकड़े कर लेंगे। देखिए ये दोनों चीज़ें हैं अब हमारी बिल्कुल तैयार। अब हम लेंगे एक फ्राई पैन जिसमें फ्रेंड्स ये रेमेडी बनानी है मुझे 1 गिलास, इसलिए मैंने यहाँ पर लिया है 2 गिलास पानी। अब फ्रेंड्स ध्यान देने वाली बात ये है कि हमें कच्चे पानी में कुछ नहीं डालना है, हमें पानी को थोड़ा सा गर्म होने देना है, क्योंकि कच्चे पानी में अगर हम ये रेमेडी बनाएंगे तो ये उतनी असरदार नहीं होगी। देखिए फ्रेंड्स पानी हमारा बहुत अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे तेज पत्ता और अदरक और मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छी तरीके से हम पका लेंगे। तेज पत्ता जब आप डालेंगे तब ये ऊपर की तरफ रहेगा, बाद में जब ये अच्छे से उबल जाएगा तब ये खुद तले में बैठ जाएगा। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है अदरक और तेजपत्ता। एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज भी इसमें पाई जाती हैं। सांस की नली में अगर सूजन आ जाती है तो ये उसे भी दूर करता है। ये खांसी फ्लू हर समस्या से आपको छुटकारा दिलाएगा। देखिए फ्रेंड्स इसमें बहुत अच्छी तरीके से उबाल आ गया है। ये ड्रिंक मैंने 3 दिन के लिए बनाई है, इसलिए मैंने इसमें यूज़ की है 6 लौंग। आपको ध्यान ये रखना है कि आपको इसमें फूल वाली लौंग ही लेनी है। एक बहुत छोटा सा टुकड़ा मैंने लिया है इसमें दालचीनी का। फ्रेंड्स ये दालचीनी इस काढ़े में जब मिल जाएगी तो इसके गुणों को ये और भी बढ़ा देगी। देखिए मैंने इसे बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और मैं अब इसे इसमें डाल दूंगी। फ्रेंड्स अब इस काढ़े को हमें एक प्लेट से ढककर 5 मिनट तक पकाना है। अब हम इसे एक प्लेट से ढककर 5 से 7 मिनट के लिए पका लेंगे। हमें फ्रेंड्स इसे इतनी देर पकाना है कि ये पककर आधा हो जाए। जैसे हमने इसे 2 गिलास लिया था ये पककर 1 गिलास रह जाए। 5 से 7 मिनट हो चुके हैं। काढ़ा हमारा बहुत अच्छी तरीके से पक चुका है। अब फ्रेंड्स सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जायफल। अगर आपके पास जायफल ना हो तो आप इसकी जगह यहाँ पे 5-6 स्टिक केसर की भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स ये आपको गले की कोई भी सूजन हो, कितनी भी आपको एलर्जी हो, सबको ये दूर करेगा। बस फ्रेंड्स आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जायफल इसमें आपको सबसे लास्ट में यूज करना है। काढ़ा हमारा बनकर है बिल्कुल तैयार। अब हम लेंगे साफ एक कांच का गिलास, उसे अच्छे तरीके से धोकर हम पोंछ लेंगे और उस काढ़े को उसमें छान देंगे। फ्रेंड्स ये 1 गिलास जो काढ़ा हमने बनाया है ये हमें 3 दिन तक यूज़ करना है। अब मैं बताऊंगी आपको इसके लेने का तरीका। फ्रेंड्स अगर आप ये काढ़ा किसी बड़े को दे रहे हैं तो आप इसे 3 से 4 चम्मच दे सकते हैं। अगर आप किसी छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो ये काढ़ा 1 चम्मच ही उसके लिए परफेक्ट है।
देखिए फ्रेंड्स, अब हम लेंगे एक छोटा सा गिलास और उसमें डालेंगे 4 चम्मच काढ़ा और उसी के साथ अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गर्म पानी। आपको इस बात का याद रखना है कि आपको इसमें ठंडे पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। थोड़ा सा अब हम इसमें डालेंगे सेंधा नमक और उसी के साथ फ्रेंड्स हम इसमें 3-4 ड्रॉप डालेंगे नींबू की, क्योंकि विटामिन सी हमारे कफ कोल्ड को बहुत ज़्यादा राहत दिलाता है। उसी के साथ फ्रेंड, अगर आप इस काढ़े को बच्चों को दे रहे हैं तो आप इसमें थोड़ी सी ड्रॉप शहद की भी डाल सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा बनकर बिल्कुल तैयार है। फ्रेंड्स, आप मेरी इस होम रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि इसने आपको कितना फ़ायदा पहुंचाया। अगर आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल गोविल्स किचन को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।